पिंडी रेलवे स्टेशन पर खड़ी है, वेटिंग फॉर डिपार्चर है। और सर्दी बढ़ चुकी है क्योंकि कल 1 दिसंबर की रात, 31 दिसंबर की शाम और 1 जनवरी 2026 की रात को बड़ी ज़बरदस्त बारिश हुई और आज दिन में भी बारिश हुई, तो उससे ज़रा मौसम ठंडा हो गया। तो इस वक्त सर्दी बढ़ गई है और अब मुंह से धुएं भी निकलने शुरू हो गए हैं। तो ये बड़ा प्यारा ये नज़ारा, ये देखें RWMC के जवान सफाई में मसरूफ़ हैं और 106 रेडी फॉर डिपार्चर है। काफ़ी रश है इसमें, बच्चों की छुट्टियां आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही हैं। जो लोग दूर दराज से आए थे लाहौर और आगे पीछे से, वो अब आहिस्ता आहिस्ता वापस जा रहे हैं। और ये देखें जवान सफाइयों में लगे हुए हैं। और आज ये नाइट का आखिरी पैकेज होगा क्योंकि इसके बाद आपको हम दूसरी ट्रेन्स दिखाएंगे। अब इसके बाद मेरा काफ़ी दिनों बाद इस टाइम आना जाना होगा। तो ये पैकेज देखें आप, इस टाइम स्टेशन पर गहमा गहमी देखें आप, इस गहमा गहमी को एंजॉय करेंगे और बड़ा ही पुरलुत्फ़ सा नज़ारा है। 106 खड़ी है, टाइम हो चुका है इस वक्त 12:20 और ये मैं आगे आगे बढ़ रहा हूँ ब्रेक साइड, और दूसरी तरफ से मैं आपको स्टेशन का नज़ारा दिखाऊंगा। स्टेशन अब बहुत प्यारा हो गया है माशाल्लाह, बड़ी प्यारी प्यारी लाइट्स इस पर लगा दी गई हैं और शाइनिंग, बड़ा शाइन मारता है। ये लाहौर टू कराची की एक कोच भी इसके बीच में लगा दी गई है, मिक्सिंग। ये 106 डाउन है और लाहौर टू कराची लिखा हुआ है इस पर। वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी फ़नी। कोई नहीं, ऐसे भी मामलात चलते हैं। तो ये देखें दोस्तों, ये आज मैं आपको कंप्लीट इंजन से लेकर पीछे तक दिखा रहा हूँ। और पिंडी रेलवे स्टेशन का जो बोर्ड था उससे हम दूसरे पिंडी स्टेशन के बोर्ड तक आ गए हैं। शेड से आउट हुए हैं और यहाँ पर भी मैं आपको देखता हूँ बड़े खूबसूरत स्टॉल्स हैं जिन पे पकोड़े हैं और कोल्ड ड्रिंक्स हैं, चाय है, बच्चों की चिप्स वगैरह भी मौजूद हैं। और ये खूबसूरत और ठंडी रात, 2 जनवरी 2026 की ठंडी रात, ये देखें आप। और यहाँ से कम बैक करते हैं हम अपोजिट साइड पर। ये देखें स्टेशन पे पकोड़े ना हों तो स्टेशन नहीं लगता। ये देखें 106 डाउन रावल एक्सप्रेस खड़ी है और मैं आपको दिखाता हूँ। कैफ़े 24 के नाम से एक कैफ़े खुला है और यहाँ पर आप 24 घंटे जो सर्विस वो अवेलेबल होगी। और ये आप देख सकते हैं ये जो साइड है स्टेशन की वो टोटली यहाँ पर भी बड़ा खूबसूरत ये एक स्टॉल है, बड़ा प्यारा, रेलवे रॉयल रेस्टोरेंट के नाम से इसकी न्यू लुक है। और उस साइड पे 106 डाउन खड़ी है, ये देख सकते हैं आप, बड़ा प्यारा मंजर है। ये रात के हो रहे हैं 12:20 और ये देखें चार्जिंग पॉइंट पे कितने मोबाइल लगे हुए हैं एट ए टाइम। और अब हम गुज़र रहे हैं CIP लॉन्च के सामने से, जिसके चार्जेस हैं 300 रुपीज़ पर हेड फॉर 3 आवर्स। और ये मंज़र ज़रा देखें आप गौर से, कितना प्यारा लग रहा है। वन ऑफ द बेस्ट सीन इज़ दिस। और ये देखें अभी 5 अप का अराइवल हुआ है ग्रीन लाइन का, तो उसके मुसाफिर भी आ रहे हैं और स्टेशन इस वक्त खचाखच भर गया है दोबारा। सामने 106 डाउन खड़ी है, वेटिंग फॉर डिपार्चर है और यहाँ से 5 अप ग्रीन लाइन के पैसेंजर्स जो हैं
वो आ रहे हैं। और ये देखें आप, यूनिकॉर्न लॉन्ज है, रेस्टोरेंट। प्यारे दोस्तों, निसा पॉइंट की तरफ से ये एक और पैकेज आपके लिए पेश किया जा रहा है। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। ये देखें दोस्तों, एग्ज़िट गेट से 5 ऑफ ग्रीन लाइन के मुसाफिर बाहर आ रहे हैं और टाइम हो चुका है 12:20। जुमरात का दिन था, जुमे की रात है, सुबह जुम्मतुल मुबारक का दिन है। और ये आपको मैं दिखा रहा हूँ 12:22। एग्ज़िट गेट से आवाम बाहर आ रही है, मुसाफिर। निसा पॉइंट ये आपको ये स्पेशल मंजर दिखा रहा है, छोटी छोटी लाइट्स। और ये कलमे वाली बिल्डिंग फिर आपको मैं एक नए एंगल से दिखाऊंगा। ये देखें दोस्तों, ये लाइट्स बहुत खूबसूरत हैं। ब्लिंकिंग ऑफ दीज लाइट्स इज़ वेरी नाइस। जिसने अभी तक निसा पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं किया वो लाजमी सब्सक्राइब करे। ये खूबसूरत नज़ारा आप सबके लिए। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में बहुत जब मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। कलमे वाली बिल्डिंग, खूबसूरत बिल्डिंग, माशाअल्लाह।